हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कुर्बान और आप देख रहे हैं DEV टेक। तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे इंजन नॉकिंग या फिर इंजन मिस फायरिंग को कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं, इसको कैसे डायग्नोस करेंगे हम लोग। बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी तरीके से हम लोग इसको डायग्नोसिस करेंगे। ये वीडियो स्पेशली जो बिगिनर टेक्नीशियन है या फिर ट्रेनी टेक्नीशियन है या फिर इंटरमीडिएट टेक्नीशियन है, उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वीडियो, ताकि उनको समझ में आए जो इंजन मिस फायरिंग प्रॉब्लम होता है ये स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक किया जाता है। तो मेरा जितने भी वीडियो है उन वीडियो में मैं स्पेशली टारगेट करता हूँ बिगिनर, इंटरमीडिएट और ट्रेनी टेक्नीशियन को। अगर हम स्टार्टिंग से ही स्टेप बाय स्टेप काम करना सीख ले तो हमारे लिए हम प्रॉब्लम को ढूंढना बहुत बड़ा बात नहीं होता, बहुत ईजी तरीके से हम लोग ढूंढ पाएंगे। कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, उन प्रॉब्लम को लेके आपको घबराना नहीं है। ये कैसे करूँ, ये कैसे करूँ, ये तो मुझे कभी नहीं मिला, ये फर्स्ट टाइम मुझे मिल रहा है, ये प्रॉब्लम तो मैं आज तक देखा ही नहीं, सुना ही नहीं, ऐसे कभी नहीं सोचना है। प्रॉब्लम कुछ भी हो सकता है। इस फील्ड में कॉमन प्रॉब्लम बहुत ही कम होता है। हर रोज़ एक नया कार होगा आपके पास, हर रोज़ एक नया प्रॉब्लम होगा और उसका सॉल्यूशन भी अलग अलग होगा। लेकिन जो हमारा डायग्नोसिस का तरीका होता है ये सेम ही रहेगा। हर रोज़ स्टेप बाय स्टेप ही चेक करेंगे। अगर हम लोग एक ही तरीके से चेक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान तरीके से हमें प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। तो बातें हम लोगों ने बहुत कर लिए, अब चलिए काम करते हैं। अब फर्स्ट स्टेप होगा हमारा, स्कैनर से हम लोग कार को स्कैन करेंगे और चेक करेंगे ये DTC कौन सा आ रहा है। अब चलिए हम लोग स्कैन करते हैं। अभी स्कैन करने के बाद पता चला हमारे पास यहाँ पे 3 DTC है। जो एक है रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायरिंग बोल के आ रहा है। सेकेंड है हमारे पास जो नंबर 2 सिलेंडर मिसफायरिंग बोल के, यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर 2 सिलेंडर मिसफायरिंग, यानी कि हमें प्रॉब्लम का रीज़न पता चल गया। इंजन के 2 नंबर सिलेंडर में मिसफायर हो रहा है। ये मिसफायर क्यों हो रहा है इसको हमें चेक करना है। ये स्पार्क प्लग ख़राब है या फिर इग्निशन कॉइल ख़राब है या फिर इंजेक्टर ख़राब है या फिर वायरिंग पे कहीं पे प्रॉब्लम है या फिर फ्यूल पर प्रॉब्लम है, किस जगह पे प्रॉब्लम है इसको हमें प्रैक्टिकली चेक करना है। तो फर्स्ट स्टेप होगा हमारा, स्पार्क प्लग को खोल के चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये मेरा कार है 3 सिलेंडर इंजन है, इसमें 3 स्पार्क प्लग है। इनमें 2 वर्किंग कंडीशन में है, एक वर्किंग कंडीशन में नहीं है। देखने से इसका डिफरेंस पता चलता है, 2 अलग है, एक अलग है। यानी कि जो एक अलग दिख रहा है ये स्पार्क प्लग काम नहीं कर रहा है। रीज़न कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद भी इंजन नॉकिंग का प्रॉब्लम था, उसके बाद भी सॉल्व नहीं हो रहा था। तो हम लोगों ने इग्निशन कोयल को चेक किए। चेक करने के बाद पता चला कि इग्निशन कोयल भी सही है। तो नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा वायरिंग को चेक करना। हो सकता है इग्निशन कोयल के वायरिंग में कुछ इशू हो या फिर इंजेक्टर के वायरिंग पे भी कुछ इशू हो सकता है। तो पहले हम लोग इंजेक्टर के वायरिंग को चेक कर लेते हैं। इस कार में फ्यूल रेल को बाहर निकाल के क्रैंकिंग करके चेक करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसका वायरिंग बहुत छोटा है। तो इसीलिए सबसे पहले हम लोग वायरिंग को चेक करेंगे। अगर वायरिंग सही रहा तो हम लोग फ्यूल रेल को बाहर निकाल के फिजिकली चेक करेंगे और डायरेक्ट पावर सप्लाई देके भी चेक करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग वायरिंग को चेक करते हैं। इग्निशन कॉइल के कनेक्टर में 2 वायर होता है, एक होता है ऑलवेज पॉजिटिव, एक होता है स्विचेबल ग्राउंड, यानी कि अकॉर्डिंग टू टाइमिंग ECM इसको ग्राउंड सप्लाई करता है। तो सबसे पहले हम लोग इसका पॉजिटिव वायर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीमीटर पे 10 वोल्टेज शो कर रहा है, यानी कि मेरा ये वायर सही है। अगर वायर ख़राब होता तो ये वोल्टेज कुछ भी नहीं दिखाता या फिर कंटिन्यूटी भी शो नहीं करता। तो मैंने यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है तो मुझे कंटिन्यूटी चेक करने का ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग जो दूसरा वायर है इसको हम लोग कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यूटी भी शो कर रहा है, इसका मतलब मेरा ये वायरिंग सही है। तो चलिए इसी तरह हम लोग इंजेक्टर का वायरिंग का भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इंजेक्टर का पहला जो वायर है इसका कंटिन्यूटी शो कर रहा है, यानी कि मेरा ये वायर सही है। अभी दूसरा वायर देखते हैं। अभी दूसरा वायर में भी कंटिन्यूटी शो कर रहा है, यानी कि मेरा ये वायर भी सही है। मतलब मेरा वायरिंग रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम लोग इसका कॉमन रेल को निकालेंगे, निकाल के फिजिकली चेक करेंगे इसके इंजेक्टर को। तो चलिए इंजेक्टर को निकालते हैं। अभी आप देख सकते हैं जो कॉमन रेल में 2 नंबर इंजेक्टर है ये थोड़ा अलग दिख रहा है, यानी कि इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। तो चलिए हम लोग इसको डायरेक्ट करके देखते हैं इसका स्प्रे कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो 2 नंबर इंजेक्टर का स्प्रे है ये एक जगह पे ही पड़ रहा है, मैंने ज़्यादा नहीं आ रहा है। बाकी का भी दिखाता हूँ।
किस तरीके से आ रहा है। अभी आप देख सकते हैं इस इंजेक्टर का जो स्प्रे है ये बहुत ही अच्छा स्प्रे है, ये पूरा फैल रहा है, बहुत दूर तक जा रहा है और फैल भी रहा है। और जो 2 नंबर सिलेंडर का इंजेक्टर था ये एक ही जगह पे गिरता था और ज़्यादा स्प्रे भी नहीं कर रहा था। इसी के वजह से 2 नंबर सिलेंडर में अच्छे तरह से पावर स्ट्रोक नहीं हो रहा था, तो यहाँ पे जार्किंग फीलिंग ज़्यादा हो रहा था। तो फाइनली हमें प्रॉब्लम मिला, हमारा जो प्रॉब्लम था ये इंजेक्टर में है। अभी हम लोग जब इंजेक्टर को चेंज करेंगे तो ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक करना ना भूलें और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।